कर ब्लॉग मास्टर को प्यार भरे नमस्कार दोस्तों, सब कैसे हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों, सब अच्छे ही होंगे, अपने अपने खुश होंगे, मस्त होंगे, अपने अपने काम व्यस्त होंगे। दोस्तों थोड़ा सा खून बढ़ने वाला काटा लेके आ रहे हैं, रंगने हम लोग बोलते हैं। अभी जा रहे हैं, पीछा भी पका लिए हैं, तोड़ने के लिए जा रहे हैं दोस्तों। थोड़ा दूर है, थोड़ा सा जाना पड़ेगा दोस्तों। पहुँचने वाले हैं। बाड़ी देखिए, बाड़ी नहीं है, खेत में है। देखिए किससे छोटा छोटा फल दिया है दोस्तों, इसको इस फल को तोड़ेंगे। देखिए इसको खांसी खत्म होने का दवा है, नहीं तोड़ पा रहे दोस्तों, इसमें कांटा रहता है। देखिए इतना बड़ा बड़ा है, इसका फल बहुत अच्छा है। चलिए तोड़ लेते हैं एक एक करके। ठीक है दोस्तों, तोड़ लेते हैं। देखिए दोस्तों इतना सारा तोड़े हैं, 2-4 गो और भी खोज खोज के तोड़ना पड़ेगा। इधर उधर है, इसका पेड़ के नीचे में है ना, पता नहीं चल रहा है, पूरा अंदर अंदर में है। देखिए कितना सख्त तो लग रहा है, तोड़ने में भी दिक्कत लग रहा है, बहुत मेहनत करके तोड़ना पड़ता है। इतना सारा तोड़ लिए दोस्तों देखिए, और इधर उधर गिरा हुआ है। देखिए सबको भी उठा लेते हैं, इसको आलू के साथ बनाएंगे ना, बहुत टेस्ट लगेगा। आलू और प्याज मिक्स करेंगे। देखिए इतना सारा तोड़ लिए, बस इतना ही तोड़ेंगे दोस्तों। इसको भी साफ़ करना पड़ेगा, इसका कट्टा को भी हटा देंगे और इसका 2 फड़ा करके पीस बना लेंगे, और बीच का अंदर वाला भी फेंक देंगे दोस्तों। भी इतना ही तोड़ेंगे, अभी घर लेके जाते हैं, साफ करना पड़ेगा। इसको भी बहुत मेहनत करके जा रहे हैं अभी घर दोस्तों। घर पहुंच गए, अंदर लेके आ गए। इसको भी साफ करना पड़ेगा दोस्तों, अभी साफ करेंगे दोस्तों। अभी इसको भी साफ करना पड़ेगा अभी, और बारिश भी आने वाला है दोस्तों। देखिए बादल भी क्या हुआ है, इस कपड़ा सबके अंदर कर देंगे, इसको भी रख देते हैं। इसको अगले ब्लॉग में बनाएंगे दोस्तों। ब्लॉग को अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर अगले ब्लॉग में मिलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।